तो भाई आज हमारे पास है रखी हुई, चेक कर सकते हो भाई, एचडी कंपनी के अंदर ये बेल रहने वाली है। इसकी भाई अभी थोड़ी देर पहले अनबॉक्सिंग हुई थी कस्टमर के सामने। ये 100 किलो की बेल रहने वाली है और भाई ये रहने वाली है प्योर मेंस की, क्या मेंस की शर्ट रहने वाली है। टोटली ए ग्रेड का माल रहने वाला है, ब्रांडेड। चेक कर सकते हो भाई, कलर ये अभी आप लोगों ने देख लिया। अब इसकी क्वालिटी देखो, ये देखिए भाई, ऐसी ऐसी प्यारी प्यारी शर्ट्स निकलने वाले हैं इसके अंदर। चेक करो भाई क्वालिटी, ये देखिए। और भाई जो इसकी एवरेज आने वाली है वो आने वाले है 1 किलो में 4 से 4.5 पीस चढ़ने वाले हैं। मतलब ऑन एन एवरेज मान के चलो 450 पीस आने वाले हैं इस बेल के अंदर। और चेक करो ब्रांड, मीडियम साइज और क्वालिटी शानदार, ये देखिए। तो भाई जिस भी मेरे भाई को ये बेल लेनी हो, समर या विंटर का जोन सा मर्जी आर्टिकल चाहिए, हमारे पास सारा का सारा माल अवेलेबल है।